तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। वेलकम बैक टू सिद्दीक गेमिंग टॉयज। तो दोस्तों आज हमने लेकर आए द व्हीकल्स। तो दोस्तों इन दोनों को हमने ऑफलाइन मार्केट से परचेस किया है। तो आप अगर परचेस करना चाहते हो, नीचे मेरे डिस्क्रिप्शन पर आपको इन दोनों का लिंक मिल जाएगी, उसमें जाकर आप परचेस कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो पूरे एंड तक देखना। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि ऐसे ही अमेजिंग वीडियो आपको हमारे चैनल पर रोजाना देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहले दोनों को एक साथ अनबॉक्सिंग करके इसका डिटेलिंग और सब कुछ आपको दिखाएंगे। दोस्तों हमारे दोनों आरसी सुपर कार कैसी लगी मेरे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना, और वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि ऐसे ही अमेजिंग वीडियो आपको हमारे चैनल पर रोजाना देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों चलो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ।